बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खाना पीना विद मदीहा में खुश आमदीद। आज हम अपने किचन में आपके लिए बनाने जा रहे हैं कढ़ाई। कौन सी कढ़ाई जनाब? कोयला कढ़ाई। कोयला कढ़ाई बनाएंगे आज हम आपके लिए चिकन में। आप चाहे तो इसे बीफ में ही बना सकते हैं, चाहे तो इसे आप मटन में ही बना सकते हैं, लेकिन ये बेस्ट बनती है चिकन में। तो चलिए अपनी रेसिपी का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले एक प्यारी सी दुआ के परवरदिगार आप सबके दस्तरखानों को हरा भरा रखे और दुनिया जहाँ की तमाम नेमतें आपके दस्तरखानों पे नाजिल होती रहें। आमीन सुमा आमीन। तो चलिए अपनी रेस्टोरेंट स्टाइल बिल्कुल प्योर रेस्टोरेंट वाली कोयला कढ़ाई बनाने की तैयारी है। हमारे पास है 1 किलो चिकन, जो कि मैंने इतने बड़े बड़े पीस रखे, लेकिन बीच में कट लगा लिया था इस वाली बोटी में खाली। बाकी आप विंग्स देख सकते हैं कि वो भी बड़े साइज़ की है, और साथ में हमारे पास जो है वो इतने ही बड़े हमने पीस लेने हैं, हमने छोटे नहीं करने। ये मेरे पास है 1 किलो केजी के करीब चिकन, यानी पूरी वेट के हिसाब से है 1 किलो। साथ में इसमें जाएगा कुछ इस किस्म का मसाला कि इसमें जाएगा साबित ज़ीरा 1 टेबल स्पून, भुना कुटा धनिया जाएगा 1 टेबल स्पून भर के, पिसा हुआ धनिया जाएगा 1 टेबल स्पून लेवल्ड, इसको आप ना ज़्यादा करेंगे ना कम करेंगे। पिसी हुई लाल मिर्च जाएगी 1 टीस्पून भर के, नमक आपके अपने टेस्ट के मुताबिक जाएगा, हल्दी जाएगी 1 टीस्पून, यहाँ मेरे पास है गरम मसाला पाउडर, वो भी जाएगा 1 टीस्पून, और कुटी हुई मिर्च जाएगी 1 टीस्पून भर के। अगर आप चाहें स्पाइसी खाना तो आप इसको मज़ीद ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन पहले इस मेजरमेंट से बनाइएगा। साथ में से मेरे पास है 10 से 12 हरी मिर्चें, जो कि कुछ जाएंगी फ़ौरन ही पकते में और बाकी जाएंगी जब कढ़ाई तैयार हो जाएगी उसमें। साथ में जाएगा 3 टेबल स्पून भर के पिसा हुआ लहसुन अदरक या ग्रेट किया हुआ, यानी कुचला हुआ कह लें या कद्दूकश कह लें, वो वाला लहसुन अदरक जाएगा, लेकिन 3 टेबल स्पून भर के। साथ में इसमें जाएगी दही, तकरीबन जाएगा ये 200 ग्राम के करीब मेरे पास दही, तो ये 1 कटोरी बनती है, यह जाएगा। और 4 मीडियम साइज़ के इसमें जाएंगे टमाटर, जो कि 1 पाव के करीब बनते हैं, या 1 पाव से ज़रा से ज़्यादा कह लीजिए। हमने उसको बहुत ही फाइन चॉप नहीं किया, बस मोटा मोटा इस किस्म का हमने इसको, आप देखें, टमाटर काट लें, क्योंकि जब ये कढ़ाई में पकेंगे तो खुद ही डिज़ोल्व हो जाएंगे, और हम इसका जो है वो छिलका स्किन इसकी हम इसकी रिमूव कर देंगे। चलिए कढ़ाई को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ कढ़ाई में क्या करेंगे कि हम ले लेंगे तेल अच्छा खासा, जिसमें हमारी चिकन फ्राई हो जाए। पहले हम चिकन को इसमें फ्राई कर लेंगे। तकरीबन ये 2 कप के करीब मेरे पास तेल बना है। अब मैं इसमें करूँगी चिकन को फ्राई, ताकि चिकन इसमें फ्राई होके हम इसका एक्सेस ऑयल निकाल लेंगे। जितना हमें कढ़ाई में रखना हम रखेंगे, फिर हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, आपने इस तरीके से पहले स्लो फ्लेम ही रखना है, फिर आपने इसका फ्लेम जो है वो हाई करना है, ताकि ये जो है अच्छे से फ्राई हो जाए। और आप कोशिश ये कीजिए कि जब आप कढ़ाई बनाएं तो कढ़ाई के लिए आप एक लोहे की कढ़ाई ख़रीद लीजिए इस किस्म की, ताकि आपका वो फ्लेवर निकल के आए जो आपको रेस्टोरेंट में मिलता है। आपने देखा होगा रेस्टोरेंट में भी, और जब आप जाते हैं शुनवारीज़ वगैरह में हाईवे पे, तो इसी किस्म की कढ़ाइयों में लोहे की कढ़ाइयों में कढ़ाई बनाई जाती है। उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि ओरिजिनल टेस्ट लाया जाए। तो आप भी कोशिश ये कीजिए कि एक बार ले लीजिए ऐसी वाली कढ़ाई, और फिर वो जो है लाइफ टाइम चलेगी आपकी। तो आप इसी किस्म की कढ़ाई में पकाएंगे तो उसका रिज़ल्ट ही अलग निकलेगा। बस इसको 7 से 8 मिनट लगेंगे फ्राई होने में। ये फ्राई होता है तो फिर मैं आपको इसकी ओरिजिनल शक्ल दिखाती हूँ। ये देखिए 7 से 8 मिनट हो गए और हमारी चिकन जो है वो अच्छे से फ्राई हो गई है। हमें इसको कोई गोल्डन कलर नहीं देना था, बस हमने इसको थोड़ा सा सेट कर लेना था। जो बिल्कुल ही इसका नरम लिजबीजा सा गोश्त होता है ना, वो नहीं रखना था। थोड़ी सी ये जो है मीट ऐसा हो जाए कि थोड़ा सा स्टिक हो जाए, बिल्कुल ही ना टूटे, वो वाली हमें इसकी पोजीशन लानी थी, इसलिए हमने इसको फ्राई किया। अब इतने सारे तेल का हम क्या करेंगे, हम इतने सारे तेल का ही करेंगे कि हम इसका बाकी का एक्सेस ऑयल जो है वो निकाल देते हैं, और जितना हमें कढ़ाई बनाने के लिए चाहिए वो हम इसमें रख लेते हैं। हमने तकरीबन आधे कप के करीब जो है वो तेल छोड़ा। अब इसमें जाएगा ये सारा का सारा लहसुन अदरक। हमने फ्लेम इसमें हल्की नहीं करनी, क्योंकि इसका पेंदा जो होता है ना, वो आपने भारी देख के लेना है, तो इसमें लग सकता है। तो आपने इसको कंटिन्यू जो है वो चलाते रहना है इस कढ़ाई को, और चमचा आप हमेशा इस किस्म का लेइएगा, ताकि जो है हमारी चिकन टूटे ना। साथ में इसमें ऐड कर दी हमने टमाटर, और 2 से 4 इसमें गई हरी मिर्चें बस। अब हम क्या करेंगे इसके साथ, क्योंकि कवर नहीं होता है, तो हम घर का कोई भी एक नॉर्मल कवर लेके इसको अच्छे से ऊपर नीचे मिक्स करके इसको फुल आँच पे ही पकाएंगे। देखिए इस किस्म का कोई कवर हो तो आप अच्छे से लेके इसको ढक दीजिए, और फिर जो है आप वो इसको तकरीबन 10 से 12 मिनट तक, जब तक टमाटर नरम नहीं हो जाते, जब तक गलने दीजिए। ये देखिए यहाँ पर तकरीबन 7 से 8 मिनट हो गए हैं। मैं इसका कवर जो है वो हटा देती हूँ। ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह फुल अब आँच करेंगे। पहले मैंने इसको मीडियम कर दिया था,
अब ये देखिए इसके टमाटर नरम हो गए। इस तरीके से आपको इसके छिलके दिखेंगे ना, ये आपने सारे के सारे वो छिलके जो हैं वो रिमूव कर देने हैं। ये देखिए इस तरीके से छिलके होंगे। ये छिलके ना रखें खाने में तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि मैदे के लिए बहुत नुकसानदेह होते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम इसका छिलका जो है वो सारे टमाटरों का निकाल देते हैं और फिर इसकी करते हैं मसाले डाल के बहुत अच्छी तरह से भुनाई, लेकिन फुल फ्लेम पे। ये देखिए यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे टमाटर आप देख सकते हैं कि मैश हो गए हैं इसके अंदर। कुछ जो है वो भुनने में है, वो भी हो जाएंगे। इस लेवल पे आके अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे डालेंगे इसमें ज़ीरा, पिसी हुई लाल मिर्च, साथ में जाएगा इसमें पिसा हुआ धनिया, बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा, सिर्फ और सिर्फ 1 टेबल स्पून जाएगा, वो भी लेवल्ड। साथ में इसमें जाएगी हल्दी, नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट जाएगा। साथ में इसमें जाएगा पिसा हुआ गरम मसाला और कुटी हुई लाल मिर्च। अब हमने आँच को बिल्कुल भी स्लो नहीं करना है, फुल आँच पे ही रहते हुए इस कढ़ाई में पकाना है। इसको अच्छे से भूनेंगे अभी हम तकरीबन 6 से 7 मिनट। ये देखिए अभी हम इसको भूनते रहेंगे तो तमाम मसाले इसमें मिक्स हो जाएंगे। देखिए कढ़ाई हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पक रही है, आप देख सकते हैं। अब इस लेवल पे आके जब ये अच्छे से भुन जाएगा 7 से 8 मिनट बाद, तो हम इसमें डाल देंगे वो सारी की सारी दही। लेकिन दही हमें डालनी है फेंट के, और इसके साथ ही जाएगा ये साबित धनिया जो भुना और कुटा हुआ था। बस हम इसको अब अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और 5 से 6 मिनट के लिए इसको कर देंगे कवर, ताकि चिकन जितनी भी गलनी बाकी है वो अच्छे से मीट टेंडर हो जाए, चिकन गल जाए और इसका फाइनल लुक जो है वो बिल्कुल ही रेडी हो जाए। ये देखिए यहाँ इस लेवल पे हम कर देंगे इसको कवर। 2 मिनट के लिए फुल फ्लेम रखेंगे, फिर हम इसको जो है वो मीडियम फ्लेम पे कर देंगे, ताकि दही का पानी ज़रा सा निकले और फिर उसके अंदर जो है वो चिकन हमारा गल जाए। 6 से 7 मिनट तकरीबन लगेंगे और उसके बाद हमारी कढ़ाई ये फुल डन हो जाएगी। तो आपसे मिलते हैं तकरीबन 8 मिनट के बाद। ये देखिए 7 से 8 मिनट तकरीबन यहाँ हो गए हैं। अब हम इसका ढक्कन हटाएंगे। देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी चिकन कढ़ाई की आप शक्ल देख सकते हैं कितनी अच्छी आई है। मीट हमारा बिल्कुल टेंडर हो गया। ये देखिए एक मैं आपको बोटी दिखाती हूँ, ये देखिए कितना ईज़िली कट गया ये। इसका मतलब ये हमारा मीट जो है वो हो गया है। देखिए अब हम इसके अंदर डालेंगे जो हमारे पास इसका मेन इंग्रेडिएंट है, 1 टीस्पून के करीब कसूरी मेथी। इससे ज़्यादा आपने नहीं डालनी है इसमें, ये ऐड करेंगे। और साथ में जाएगा इसमें जूलियन कट कटा हुआ अदरक, और ये 6 से 7 हरी मिर्चें जो थी बची हुई, ये वो शामिल कर दी। बस हम इसको अच्छी तरह ऊपर नीचे कर देंगे। और अब लगाएंगे हम इसमें, क्योंकि कोयला कढ़ाई है तो हमने कोयला पहले से भी चारकोल होता है हमने धूनी लगाने के लिए गर्म कर लिया था। बस हम इसके अंदर जो है वो धूनी लगा देंगे। साइड से मसाला जो है वो स्क्रैप कर लीजिए अच्छे से। फ्लेम आपने जो है वो पहले अभी फुल रखना है, फिर आपने फ्लेम को ऑफ करके फिर इसमें धूनी लगाएंगे। कोई भी सिल्वर फॉइल की कटोरी बना लीजिए, या वैसे कोई कटोरी ले, बस प्लास्टिक की मत लीजिएगा, वरना क्या होगा प्लास्टिक की कटोरी इस कढ़ाई में जल जाएगी। सारा हमने मसाला इसमें से कर लिया स्क्रैप। चूल्हा कर देंगे अब हम बंद, और साथ में रख देंगे हम यहाँ पे इसको, इस पीस को जो हमने फॉइल का बनाया था कटोरी जैसा, और अब हम इस पर रखेंगे कोयला। ये गया इस पर कोयला, और साथ में जाएगा इसके ऊपर तेल। बस जैसे ही हमने इस पर तेल डाला हमने इसको कवर कर दिया। तकरीबन 4 से 5 मिनट लगेंगे इसको। हम इसको कस के कवर करके रखेंगे ताकि जो है इसके अंदर अच्छे से कोयले की धुनी आ जाए। और फिर हम आपसे मिलेंगे अब इसके बाद डिश आउट। कहा था कि मैं आपसे मिलती हूँ डिश आउट पे, तो मैं इसको साथ में ही ले आई डिश आउट के ऊपर। अब ये देखिए इसमें से निकला हमारा कोयला। ये कोयला जो है वो अच्छे से हो गया है, इसमें स्टीम लग गई है। बस हम इसको निकाल लेंगे। इसको डिस्कार्ड नहीं कीजिए, इसको एज इट इज़ रख दिया कीजिए, अभी कोयला ठंडा हो जाए, ताकि नेक्स्ट आपकी रेसिपी में ये एज इट इज़ काम आ जाए। गार्निश कर देंगे थोड़े से अदरक के साथ, और यहाँ आपकी ये कोयला कढ़ाई बनके हो गई है बिल्कुल तैयार। ये इतनी जूसी, इतनी मॉइस्ट है, इसका मीट इतना टेंडर है कि आप देख सकते हैं कि ये कितनी जल्दी और कितनी आसानी से बन गई।
ये देखिए मसाला इसमें माशाल्लाह कितना अच्छा है, कहीं से आपको ये नहीं लग रहा कि आपने ये कढ़ाई घर में बनाई है। आराम से घर के बजट में रहते हुए एक अच्छी रेसिपी बनाई है। और ये शुनवारी स्टाइल जो रेस्टोरेंट स्टाइल कढ़ाई है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिए कोयला कढ़ाई को। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स के साथ, और कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर फीडबैक दीजिए कि आपको मेरी रेसिपी बजट में रहते हुए कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको हर आने वाली नई रेसिपी का। इंशाल्लाह आपसे जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए देखते रहिए खाना पीना विद मदीहा। अल्लाह हाफ़िज़।